ਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਦਾਰ ਤਰਲੋਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਲੋੜ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀਆਂ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲਾਂ ਪਈਆਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਦੂਰ ਹੋਣ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਸਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਰੋਲ ਹੈ, ਕੇਵਲ ਟੀ ਵੀ ਰਾਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਰੇਡੀਓ ਰਾਹੀਂ, ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਰਾਹੀਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੜੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਤਰਲੋਚਨ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਾਹੇ ਬਗਾਹੇ SS ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿੱਥੇ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣੇ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ। ਸੋ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ, ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ, ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਦਰਜਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਸੋ ਦੋਨਾਂ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਕਿਵੇਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਹੁਣ? ਬੜੀ ਅੱਛਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਵੈਸੇ ਤਾਂ, ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਇੱਕ ਐਸਾ ਫੋਰਮ ਹੈ ਠੀਕ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਇਕੱਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੀਆਂ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਕੋਲ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਆਫ ਮਾਈ ਵਰਕ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਬੜਾ ਸਹਾਈ ਹੋਏਗਾ। ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਭਰੋਸਾ ਮਿਲਿਆ ਫਰਾਂਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਢੁੱਕਵਾਂ ਹੱਲ ਲੱਭ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਜੋ ਕਿ ਉਹ ਜੇ ਉਹ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾ ਕੇ ਨਾ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋਣ। ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਕੀ ਰੋਲ ਨਿਭਾਇਆ। ਇਹ ਜੌਹਲ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਰਅਸਲ ਪੂਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ। ਫਰਾਂਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਿਠਾਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਫਿਟਕਰਾ ਪਵੇ, ਔਰ ਉਹ ਸੈਕੂਲਰਿਜ਼ਮ ਦੇ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਕਮੇਟੀ ਜਦੋਂ ਬਣੀ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਹੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਹਨ, ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਊ ਯਹੂਦੀ ਸਿਰ 'ਤੇ ਟੋਪੀ ਪਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲੜਕੀ ਸਿਰ 'ਤੇ ਸਕਾਰਫ ਬੰਨ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ, ਔਰ ਕੋਈ ਈਸਾਈ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕ੍ਰਾਸ ਹੈ ਉਹ ਪਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਇਹ ਲਿਖੀ ਗਈ ਕਿ ਸਿਰੋਂ ਨੰਗੇ ਹੀ ਜਾਣਗੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਿੱਖ ਦਾ ਵਰਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਛਪੀ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਖ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਬੜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਫਰਾਂਸ ਗੌਰਮੈਂਟ 5,000 ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਕਹਿੰਦੇ 7-8,000 ਟੋਟਲ ਆਬਾਦੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੁਛ 100 ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਪਤਾ ਲੱਗੀ, ਉਸੇ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਾਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਅੰਬੈਸਡਰ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਰਾਂਸ ਦਾ ਫਾਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇੰਡੀਆ ਆਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿਲਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਦਿਖਾਏ, ਉਹ ਐਗਰੀ ਕਰ ਗਏ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਿਆ ਸਾਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਲਈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਐਕਸ਼ਨ ਇੱਕ ਕੌਮ ਲਈ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਕੌਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਜੀ ਇਹ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ। ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫਰਾਂਸ 'ਚ 90 ਲੱਖ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਕੁਝ ਹਜ਼ਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ 90 ਲੱਖ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇਖੋ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਫਰਾਂਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਐਸੇ ਉਪਾਏ ਲੱਭੇ ਆ, ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਚਿੱਠੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਅੰਬੈਸਡਰ ਦੀ ਲੈਟਰ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਹੈ 10 ਦਿਨ ਹੋਏ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਚਲੇ ਗਏ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਭੇਜੇ, 3 ਬੱਚੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਪਟਕਾ, ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਟਕੇ ਨਾਲ ਅਲਾਓ ਕਰ ਦਿਓ, ਔਰ ਪਟਕਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕਾਲਾ ਰੰਗ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਵਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਹ ਸੁਝਾਅ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਅਸੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ 'ਤੇ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਤੇ ਲਾਗੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ 'ਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਚਿੱਠੀ ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਅੰਬੈਸਡਰ ਰਾਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਲਓ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਭੇਜਤੀ ਹੈ ਮੈਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਸ 'ਚ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟ ਲਿਆ, ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਪੈਰਿਸ ਇਸ ਕੰਮ ਲਈ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਹਜੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦਾ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਜ਼ਰੂਰ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਸਲਾ ਠੀਕ ਹੱਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਬੈਠਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਵੇਟਿੰਗ ਕਿ ਸੋ ਫਾਰ ਆਈ ਹੈਵ ਨਾਟ ਰਿਸੀਵਡ ਦੈਟ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬਣੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਉੱਠ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਹਰਿਆਣਾ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਲਈ ਬੋਲ ਸਕੇ। ਸੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ? ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇਹ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਭੁੱਲ ਕੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮਦਰਾਸ ਦਾ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੜਾ ਭੜਾ ਝਗੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਰਨਾਟਕ ਦਾ ਅਤੇ ਮਦਰਾਸੀਆਂ ਦਾ, ਪਾਣੀ ਦਾ, ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਹੈ। ਐਸਾ ਹੀ ਝਗੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਗੁਜਰਾਤ ਦਾ ਅਤੇ ਮੱਧ
स्टेटां लड़दियां तो साडा हरियाणे का जो झगड़ा पानी का वह दो रियासतां का असी इहनूं क्यों सिख इशू बणाउंदे आ। पहलां तां मैं इस गल ते बड़ा ही आप चाहे मैं एम पी हाँ चाहे नहीं मैं इस गल दे विरुद्ध हां इस करके कि 7 लाख सिख हरियाणे च रहिंदा 9 लाख सिख राजस्थान रहिंदा ते उह की है असीं उह भुल जांदे आ वी जिहड़ी इस वेले राजस्थान नूं पाणी जा रिहा उह सारा सिख ही वरत रिहा कि गंगानगर हनुमानगढ़ दो जिले जिन्हां नूं असीं पाणी दे रहे हो उह सिख मालक आ उत्थे ते जिहड़ा सारा रिफ्यूजी पाकिस्तान नूं सिख उठ के आया करनाल ਪਿਓਵਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਵਸਦੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵਿਰੋਧ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾਈਏ। ਵੈਸੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਗਰੀਮੈਂਟਸ ਐਕਟ 2004 ਪਾਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਸ਼ੀਦਗੀ ਵੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੀ ਆਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾਲ ਹੱਲ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਜਾਂ ਕਚਹਿਰੀ ਹੱਲ ਕਰੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਹਰ ਗੱਲ ਲੜਾਈ ਵੱਲ ਕਿਉਂ ਲਿਜਾਂਦੇ ਹਾਂ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਕੋਲ ਕੇਸ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕਚਹਿਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਵੇਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਅਤੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਦੋ ਹੀ ਰਸਤੇ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਸ਼ੀਦਗੀ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਝਗੜਾ ਪਾ ਕੇ ਜੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਗੱਲ ਇੱਕ ਸਮਝੋ, ਕੱਲ੍ਹ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਲੋਕ ਵੀ ਕਰਨ, ਫਿਰ ਲੜਾਈ ਉੱਥੇ ਆ ਗਈ ਜੋ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹਿਲਾਂ 82 'ਚ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਰੋਕਦੇ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣ ਲਈ ਝਗੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਕਿੱਡੀ ਬਦਨਾਮੀ ਸਾਡੀ ਹੋਈ। ਤੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਹੈ ਕਿ ਕਦੇ ਇਸ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਲੜਾਈ ਨਾ ਬਣਾਓ, ਇਹ ਪਿਓਰ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਝਗੜੇ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖੋ, ਉਸ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਔਰ ਹੱਲ ਕਰੋ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰਲਾ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕਦੇ, ਉਸ ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਤਾਬਕ ਹੱਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਾਕੀ ਰਹੀ ਮੇਰੇ ਐਮ ਪੀ ਬਣਨ ਦੀ, ਦੇਖੋ ਐਮ ਪੀ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚੋਂ ਇਲੈਕਟ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਨਾਮੀਨੇਟ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ, ਵੋਟਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਜਿੱਤਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਵੱਡੀਆਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਜ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਸੋ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਇਲੈਕਟ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮਿਨਾਰਟੀ ਕੌਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਸਟੇਟ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਵੋਟ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਇਲੈਕਟ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਇਲੈਕਟ ਹੋਏਗਾ ਨੈਚੁਰਲੀ ਉਹ ਵਚਨਬੰਦ ਹੈ ਉਸ ਸਟੇਟ ਦਾ। ਠੀਕ, ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੋਚਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਟਡ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਆਸਾਮ 'ਚੋਂ ਇਲੈਕਟ ਹੋਇਆ, ਚਾਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ, ਅਤੇ ਜੋ ਆਸਾਮ ਦੀ ਮੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੋ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾ ਭੁੱਲੀਏ, ਲੋੜ ਪੈਣ ਤੇ ਵਫਾਦਾਰੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੋਂ ਚੁਣੇ ਗਏ ਨੇ। ਆਦਮੀ ਸਿੱਖ ਕਦੇ ਗਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਲੈਕਟ ਹੋਵਾਂ ਮੱਧਿਆ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ 'ਚੋਂ ਤਾਂ ਮੱਧਿਆ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ ਕਰਾਂ? ਚਲੋ ਜੀ, ਲੋੜ ਪੈਣ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਵਫਾਦਾਰੀ ਹੋਏਗੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਦਰਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਚੋਣ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੀ ਇਹ ਜਿੱਤੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵੰਡ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹ ਪੁਰਾਣਾ ਦਹਾਕਿਆਂ ਪੁਰਾਣਾ ਮਸਲਾ ਚੱਲਿਆ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਸ਼ਾਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਨਜਿੱਠਿਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਹਿਰ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜੋ ਚਾਰਾਜੋਈ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਉਸ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗਲਤਫਹਿਮੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੰਡ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਨਹਿਰ ਨਹਿਰ ਪੁੱਟਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕਰਤਾ, ਉਹ ਹਾਲਾਂ ਪੈਂਡਿੰਗ ਜੇ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਜਾਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਗਲਤਫਹਿਮੀ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਹਾਲਾਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਅਰਾਡੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਇਹ ਉਹ ਹੋਰ ਕਈ ਬੈਠੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਵੀ ਦੋਨੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੋਨੋਂ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੀਡਰ ਜੁਆਇੰਟ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਅਤੇ ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਤਕੜਾ ਬੋਲਬਾਲਾ। ਸੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਕਾਫੀ ਇੱਛਾ ਜਾਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪੁੱਛਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਕਈ ਬਣ ਚੁੱਕਾ? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਕਲਪ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਸੰਕਲਪ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪਿਓਰਿਟੀ ਦਾ ਰਾਜ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਐਜ਼ ਏ ਸਿੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜਦੋਂ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਉਹ ਦਿਨ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਲ ਆਲਮੀ ਹਨ, ਇਤਿਹਾਸਕ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹਨ, ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਥੇ
आए सन। अच्छा। गुरु हरकृष्ण साहब जी इतने आए सन। इस वास्ते एदा बड़ा एक महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि सेंटर प्लेस होने करके इतने जो भी सारे वर्ल्ड चो सिख आ मत्था टेके जाता है और बंगला साहब तो खुशियां लैके जाता है। जी गुरद्वारा बंगला साहब का जिक्र इन्होंने किया जो कि इतों गुरद्वारा साहब रकाबगंज के दिल्ली गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का दफ्तर इस तरह ही दिल्ली के नौ इतिहासिक गुरद्वारे जिसकी देखरेख दिल्ली गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी करती है। सो ये धार्मिक स्थान दिल्ली के जो हैं गुरु साहबां दे वलों उन्हां दी चरण छोह प्राप्त सारे अस्थान इन्हां धार्मिक स्थानों की स्थिति है? बड़ी चढ़दी कला है और लखां तादाद यात्रु डेली आउंदे ने दिल्ली तो भी दिल्ली तो बाहर तो भी फारन तो भी और खास करके शीशगंज और बंगला साहब बड़ा रश होंगे और खास करके एतवार वाले दिन तो इन्ना रश होंगे कि ट्रैफिक सारे जाम हो जाते गुरु घर की श्रद्धा है लोगों और खाली सिखा नहीं दूजा भी हिंदुओं भी सारे बड़ी श्रद्धा है और मैं कहना 50% हिंदू मत्था टेकने वास्ते आते हैं। अगर मुबालक ना हो तो मैं कह सकता कि हिंदू ज्यादा श्रद्धा रखते हैं खास करके बंगला साहब जिहड़ा कहा जा रहा कि दिल्ली के खास तौर पर कह लो कि भारत के जो अगली नस्ल के सिख हैं ज सिखा के बच्चे हैं सो वो सिखी तो दूर जा रहे हैं ये बारे थोड़े विचार दिल्ली विचकार तो मैं नहीं कह सकता पंजाब भी बहुत दूर जा रहे हैं और पंजाब स्थिति ऐसी है कि मैं अगर कह देवा कि 70-75% सिख जो बहुत दूर चले गए हैं कुछ तो रोजी रोटी वास्ते बाहर फारन गए तो उन्होंने कुछ दूर जान चले गए हैं लेकिन सिखी जज्बा उन्हें है। अच्छा। अगर रोटी रोजी वास्ते बाहर गए ना अगर उन्होंने मतलब के केस वगैरह कटाते ना लेकिन उन्हें चला सिखी का मैं जज्बा देखा बहुत ज़्यादा है। मैं पिछले फारन गया सर वेखिया गुरुद्वार कार जिते भी गया बहुत आदि मिले और बड़ी श्रद्धा मिले ये ठीक है कि जो केस वगैरह केसाधारी घट कटते जा रहे हैं ये बड़ी चिंताजनक चीज़ है। दिल्ली विचकार तो ऐसी गल नहीं कोई। अच्छा दिल्ली च तुसी जिस तरह कह रहे हो कि पंजाब दे विच सिखी पिछां वल नूं चल रही है लेकिन कि दिल्ली च चढ़दी कला विच है सो कहना यह बनता है कि दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बेहतर तरीके नाल सिखी का प्रचार कर रही है? इत प्रचार होंदा है बल्कि पिछे असी 2 अक्टूबर नूं 15,000 प्राणियों को अमृत छकाया। अच्छा। और इन्ना रश हो गया सी कि साढ़े को कंट्रोल नहीं हो सकिया और अमृतधारी लोग बढ़ते जा रहे हैं और लोगों का सिखी वाल बहुत जज्बा है और मैं समझा कि दिल्ली के सिख जो पतत होने तो बड़े दूर जा रहे हैं पतत नहीं हो रहे। ठीक है जी। सो गुरु के लड़ लगे गुरु के लड़ लगे हैं तो इस वास्ते दिल्ली घर सिख चढ़दी कला च। चलो जी दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी 1971 के गुरुद्वारा एक्ट के नबज़ के आधार पर यह बनी हुई श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के नाल कहो जो संबंध साढ़े बहुत अच्छे संबंध मतलब कि वो इंडिपेंडेंट पार्टी है असं इंडिपेंडेंट पार्टी हाँ कोई साढ़े कोई कड़वाहट नहीं है। ठीक है। असी हर चीज़ साढ़े तो वही जमात है पहली जमात है सब तो असी बाद एक्ट बढ़िया इस वास्ते साढ़ा कोई कड़वाहट नहीं बिल्कुल मेल वर्तन ठीक है। जो गुरुद्वारा एक्ट है जिसके आधार पर यह गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियां बनिया हुई ने इस गुरुद्वारा एक्ट तो तुसी संतुष्ट हो? बिल्कुल नहीं खास करके दिल्ली के जो गुरुद्वारा एक्ट बने वो बड़े ही गलत ढंग ने बने हैं उस वक्त सरकारी अफसर ने इसको बनाया है और सिखा की राय घट ली गई थी। अच्छा। और जब असेंबली 5 साल वास्ते आती है और 5 साल बाद इलेक्शन आती है इतने हर साल इलेक्शन होने नाल सिखा अधिकार कुछ डिवीजन खड़ा हो जाता है सिखा कड़वाहट पैदा होती है सिखा अधिकार बंद के कई गल ऐसा आ जाए कि वो जी नहीं होनी चाहिए। अच्छा। ये गवर्नमेंट ने उस वक्त बनाई इस वास्ते एक सिख लड़ते रहन। अच्छा। एक्ट बनाई इस वास्ते गया कि सिख आपस लड़ते रहन ये अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो सब नुकसान पहुँचाऊंगे लेकिन सिख तो कभी नुकसान पहुँचाता नहीं सिख तो हमेशा चढ़ती कला जाता है और सरबत का भला मंगने वाला है सरबत का भला मंगने वाला किस तरह कर सकता है पर गवर्नमेंट सिखों को घबरा दी रही है और खास करके RSS जो है बहुत ही घबरा है और सिखा वो चाहता है कि सिख सिख कौम है ही नहीं जिड़ी कि जब मिनार्टी कमीशन गवर्नमेंट ने बनाया है और कई कमीशन बने जब सिखा की बहुत ही वक्री है तो वह सिख है ही नहीं ये एक बड़ी खतरनाक उनकी चाल है जो चल रहे हैं नहीं चलनी चाहिए। अच्छा RSS चलो ये BJP का काफ़ी अहम अंग लेकिन कि सिखा की सब तो वड्डी राजनीतिक पार्टी श्रोमणी अकाली दल उसकी भाईवाली भारतीय जनता पार्टी के नाल तो फिर किस पैमाने पंजाब सूट करता है उन्हें राज लैना है
राज वक्री चीज है, धर्म वक्री चीज है। ठीक है, वो राज वास्ते उन्होंने नाल इकट्ठे ने, धर्म वास्ते कोई इकट्ठे नहीं। पर जिहड़ा कहा जाता कि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का पूरी तरह राजनीतिकरण हो चुका है, सो दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बची हुई है? बिल्कुल नहीं। अच्छा, दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बिल्कुल राजनीति तो ज्यादा है और बतौर सिखा की गल करती है और सरबत का भला मंगन की गल करती है, कोई राजनीति की गल नहीं करती। पंजाब वाले कर दे। अच्छा, पंजाब का अकाली दल और श्रोमणी कमेटी एक ही किस्म की। अच्छा जी, लेकिन इतने नहीं। तो फिर जो गुरद्वारा एक्ट तो तुम संतुष्ट नहीं हो, इस कि सिखी हितों के अनुकूल बनाया जा सके, वो की कर रहे? असी कमेटी बना रहे हैं जोड़ा कि जल्दी जल्दी उस तैयार करके खरड़ा तैयार कर रही है, मेरे ख्याल अगले महीने असी तैयार करके दे देंगे। अच्छा, तो इस सिलसिले श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सहयोग की भी लड़ होगी? उन्होंने एक मैंबर नामीनेट करने सिर्फ असं। अच्छा, कि जिते असं बैठे रकाबगंज ये आला दुआला जितना भी सैक्रटेट बने हैं, पार्लीमेंट बनी है और जरा राष्ट्रपति भवन बने हैं, सारे सरकारी दफ्तर बने हैं। ये जगह रकाबगंज साहब गुरुद्वारे की सी जगह। अच्छा, अंग्रेजा ने जिस वक्त राजधानी इतने शिफ्ट की है, साढ़े को 400 एकड़ जमीन ले ली। अच्छा, उसके बंदे सू मिंडकुमरी जगह देती, मिंडकुमरी पाकिस्तान बन गया और जिस वक्त पाकिस्तान बने उस तो बाद सू सिर्फ 300 एकड़ जमीन दी गई है, क्योंकि उस वक्त उन्होंने कीमतों के हिसाब से दी। पर असी हूँ जिस वक्त का मैं हम चार्ज लिया तो मैं महसूस कर रहा कि यह जमीन साढ़े को ले गई है दिल्ली और दिती गई। एक बिगर पिंड है सरसा के कोल, 10 लाख रुपया साल का सा खर्चा हो रहा है, एक साढ़ा बड़ी भारी बेइंसाफी है और धक्का है। इस वास्ते असी गवर्नमेंट को मंग करने कि जी 400 एकड़ जमीन साड़ी है सानू वापस की जाए, ताकि अपनी यूनिवर्सिटी इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी बना सकीए, मेडिकल कॉलेज बना सकीए, क्योंकि सिखा की आबादी इस 15 लाख हो चुकी है। अच्छा, सिखा की आबादी दिल्ली विचकार 15 लाख के करीब हो चुकी है और सिखा की जरूरियात बहुत बढ़ चुकी हैं। इस बार सू जमीन वापस दी जाए, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगे भी की है, राष्ट्रपति साहब ने भी की है, हूँ असं रिटर्न लिख दे रहे हैं, रिटर्न लिख के असं इस बारे कोशिश कर रहे हैं कि साड़ी जमीन वापस दी। सो बड़ी वड्डी तादाद दे विच सिख दिल्ली दे विच वसे होए ने, सिखां ने पंजाबियां ने दिल्ली नूं कदी अपने तो वख करके नहीं देखिया, सो बड़ा नेड़े दा नज़दीकी रिश्ता हमेशा इस शहर दे नाल रहा। ये तो हुण पूरी तरह एक सूबा बन गया, इन्नी ज़्यादा आबादी वधण दे नाल सारे मुल्क दे हर एक हिस्से तो आए हुए लोग इत्थे, लेकिन कि 1984 दे विच कुछ अजिहा माहौल बन गया जदों कि सिखी दा घाण कीता गया, कतलेआम होया, तो सिखां नूं इत्थों भजाउण दे लई जो भी कुछ किया जा सकया, जिस किस्म के नाल भी उन्होंने तसीहे दिते जा सके, डराया जा सकया, ये सारा कुछ किया गया। सो अज की स्थिति है? 1984 जो कुछ होया बहुत बुरा है और मैं समझा उस आर एस एस का हाथ बहुत ज़्यादा सी। अच्छा, बहुत ज़्यादा सी, उन्होंने मतलब सामने नहीं आए, पिछे आकर उन्होंने किया है, लेकिन गुरु की कृपा नाल सिख चढ़ती कला च। अच्छा, सिखां को डिमोरलाइज नहीं होए, सिख चढ़ती कला च सिखां ने उसका पूरा मुकाबला किया, मुकाबला करके अपने आप को सैटल किया और सानू पंजाब ने कोई मदद नहीं की थी। अच्छा, बिल्कुल मदद नहीं की थी। पर इहदी बजाए आर एस एस की बजाय सिखां दे कई ग्रुप अजे ने राजनीतिक धार्मिक जिहड़े कहिंदे ने कि कांग्रेस पार्टी इहदे लई जिम्मेवार है। कांग्रेस पार्टी भी जिम्मेवार है, इस पर कोई दो राय नहीं। स्टार्टिंग कांग्रेस पार्टी ने की थी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जी मर्डर होया स्टार्ट तो उन्होंने किया, पर हवा देती आर एस एस। अच्छा, सारी पिछड़ी हवा मिली सब आर एस एस ने दी। अच्छा जी। अच्छा, ये जदों के सब तो ज़्यादा नुकसान मेरा होया। अच्छा, मेरा 2.5 करोड़ का नुकसान होया और मैं घरों बाहर चला गया, घर भी नहीं रहा, फैक्ट्री भी नहीं रही, मैं 2 दिन गुरुद्वारे कटे, फिर 21 दिन मैं पुलिस लैन रहा हूँ, मेरे को कपड़े भी नहीं सन रहे, तो मैं गड्डी छड़ी तो खत्म ही होगी, घर भी खत्म हो गया, फैक्ट्री भी खत्म हो गई। मैं स्थिति आप अपने खराब रखी है कि बहुत जुल्म होया, इस पर कोई दो राय नहीं, लेकिन मैं हूँ गवर्नमेंट को अपील कर रहा कि सानू 84 का जरा कतलेआम लोग कहते ना दंगे कहते, मैं दंगे के बहुत खिलाफ हूँ, कतलेआम होया उस सू एक पैकेज दिता जाए। अच्छा, जरा कि उन्होंने सैटलमेंट कर सके, रीसैटलमेंट हो सकन, जो बंद मर गए या जो बंद पिछले बच्चे वारस रह गए उन्होंने सैटलमेंट करने वास्ते गवर्नमेंट को चाहिए कि उन्होंने मरम लगाने वास्ते एक पैकेज तैयार कर।
अच्छा जिहड़े दंगाकारी सन जिहड़े कातल सन वह अज भी आज़ाद घूम रहे हैं, काफ़ी सारिया जांच कमिशन बने, रिपोर्ट आई, अदालतों के फैसले हुए, सो किसी कोई सजा वाली गल नहीं अजे तक, कोई सजा नहीं हुई, तो किवें इंसाफ किवें मिल सकता कतलेआम के शिकार लोगों? देखो जी कतलेआम का शिकार इस वास्ते कोई इंसाफ नहीं मिल रहा कि इसका टाइम बहुत वड्डा हो चुका है। अच्छा जी, वड्डे टाइम कर कई मर चुके हैं, कई शिफ्ट कर चुके हैं, इस वास्ते जब तक विटनेस ना होए कोई सजा मिल नहीं सकती, विटनेस ना होने करके लोग फ्री हो रहे हैं। अज काफ़ी आवाज़ा ये उठ रही ने कि जगदीश टाइटलर वर्गे इंसान उन्होंने दंगों के उन्होंने कतलेआम घटनावां दे विच सीधे तौर पर शामिल सन, तो तुसीं चर्चा दे विच आ गए सी जिस वेले उन्होंने सन्मानित कर दिता सी उकताई दे नाल ही, सो उहदे बारे तुहाडा की कहना? देखो जी जित तक कानूनी पहलू है वह किस जगह उन्होंने सजा नहीं हुई, मैं उन्हों की वकालत नहीं करना चाहता, लेकिन मैं इतनी गल कहना चाहना कि चैफ सोड क्लब विचकार अकाली दल बादल दे एक कैंडीडेट ने मीटिंग आयोजित की थी, जिस जगह मैंने बुलाया गया सी एज ए मिनिस्टर। अच्छा जी, मैं उत्थे गया, अचानक ही उन्होंने कहा सम्मान कर दे, मैं सम्मान करता, सम्मान करने तो बाद मेरे ते बड़ा भारी ये दोष किया गया कि तुसा क्यों सम्मान किया है और तुसा सरोपा दिता है, मैं कहा सरोपा सिर्फ गुरुद्वारे च होंदा है, क्लब में सरोपा नहीं होंदा, और सरोपा होंदा है जो गुरु ग्रंथ साहब छो के दिता जाए, ये नहीं कि असी जिस मर्जी कपड़ा नूं सरोपा बढ़ा दीए, सरोपा गलत है। बाकी उत्थे घट तो घट 8-10 सिंह सभावां सन, 300-400 सिख बैठे सी जल मैं गया, उन्हें कहा कि इन्हां नूं सन्मानित करो, मैं सन्मान कीता है, लेकिन मैं फिर जब मैं अकाल तख्त बुलाया, मैं निमाणा सिख होकर मैं अकाल तख्त से पेश होया, अकाल तख्त मैं अपनी स्पष्टीकरण दिता है, उस स्पष्टीकरण तो बाद उन्हें मैंने मुक्त करता, मैं कोई सजा नहीं लाई, मैं उन्हें बरी करके भेजता, मैं अकाल तख्त का बड़ा धन्यवादी हाँ कि जे मैं उन्होंने सही सलामत। वैसे तुहानू की लगता है ये जगदीश टाइटलर शामिल सन? मैं नहीं कह सकता क्योंकि असी रहने नॉर्थ साइड से। अच्छा जी, ये रहते साउथ साइड से, सुनी सुनाई गल का तो कोई मतलब नहीं आता, लेकिन पिछे एक इंटरव्यू आया, मैं सुनया भी है, लोगों दस भी है मैं कि जगदीश टाइटलर और इतने फुलका एक एडवोकेट जो गुरुद्वारा कमेटी तरफों कमिश्न मुकर हो नानावती कमिश्न उस कार प्लीट कर रहे हैं, उन्होंने ये दोष लाया टाइटलर ने ये जरा एचएस फुलका जरा है ये सिर्फ पैसे लैन वास्ते लोगों को धोखा दे रहे हैं। अच्छा, मैंने साबित करो मैं कितने मुलजम हाँ, आज तक किसी कोर्ट में मैंने सजा नहीं हुई और मेरे को सीबीआई तरफों कमिश्नर पुलिस तरफों कोर्ट तरफों यह सारे मेरे को फिर मैं कि सजा याफ्ता नहीं, मैंने कोई मुजरम नहीं करता गया, इस वास्ते जो कुछ अवेला कर रहे हैं मेरे खिलाफ अवेला कर रहे हैं पैसे बटोरने वास्ते कर रहे हैं। ठीक है, तो सिखां दे हिरदे बिना शक कहिंदे ने कि बलूंदरे होए ने श्रोमणी अकाली दल, लोक सभा दे विच बकायदा तौर ते उन्हां नूं बोलण नहीं दिंदा, इहदे बारे तुहाडा की विचार? ये पोलीटिकल गल। अच्छा, साडा धर्म रसा कुछ अलग नहीं, ये उन्हां पोलीटिकल पोलीटिकल शोश है, असीं उस दखल नहीं दिंदे। ठीक है जी, तो लेकिन कि देखो इस वेले भारत की सरकार दे विच प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, इस दे नाल ही राजनीतिक हल्कियां दे विच सिखां दा पूरी तरह बोलबाला भारत की केंद्र सरकार दे विच भी, तो इस माहौल नूं तुसीं दिल्ली दे विच रह के देख रहे हो खुद, तो लगता कि खालसा राज आ गया? खालसा राज तो नहीं कह सकते जी, इंटैलीजेंट है डॉक्टर मनमोहन सिंह, काबिलियत के मुताबिक आया, कोई सिखां दे करके नहीं आया। अच्छा, लेकिन कि फिर भी लगता कि उन्होंने प्रधानमंत्री होंदियां सिखां नूं बतौर सिख असी महसूस करने आ कि सिख आ गया, सानूं खुशी होई है, लेकिन सिख राज नहीं असीं कह सकते। अच्छा जी, तो यह सिख धर्म का प्रचार बिना शक इस वेले जे राजनीतिक तौर पर दिल्ली दे विच जां भारत की केंद्र सरकार दे विच सिखां दा बोलबाला है, दुनिया भर के पता लग रहा, सिख कौम बारे वधेरे जानकारी अपने आप लोगों नूं मिल ही रही है, सो यह लगता कि भारत दे विच सिख दूसरे फिरकियां दे नाल इकमिक हो के वधिया तरीके नाल रह सकते हैं, जां सिखां दा भारत विच भविख तुसीं की देखते हो? नहीं, सिखां दा भारत पूरा बोलबाला है, कोई इत्थे सिखां नूं ऐसी गल है ही नहीं बिल्कुल। अच्छा जी, बिल्कुल सिख जड़े बड़े इंडिपेंडेंट हैं, बड़े खुददार हैं और बड़े अच्छे रहने हैं, कोई दिक्कत नहीं सानू। ठीक है जी, असं हिंदुस्तान रह के बहुत खुश हाँ और मिलजुल के खुश हाँ, सानू कोई दिक्कत नहीं, किस साडे कारोबार हर चीज आसानी है। ठीक है, चलो जी, ये जो दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है इस दियाँ भी चोणा होंदिया ने, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दियाँ भी चोणा होंदिया ने, उत्थे तां इल्जाम लग रहा कि राजनीतिक तौर पर पूरी तरह दखल अंदाजी की जाती है, सो शराब नशे तो होर कई कुछ उन्होंने चोणों के वरतों के आता, लेकिन कि
दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दी चोणां दे विच अजिहा कोई दृश्य देखण नूं मिलदा? पार्टियां करदियां तां हन और गलत कर रही हैं। अच्छा, जो कुछ होंदा है गलत हो रहा। मैं तो सख्त निखेधी करना, सख्त मुखालफ करना, और कई मैंबर जो शराबा में पाते सब कुछ करते, लेकिन उन पिछे पोलिटिकल पार्टियां आदि पोलिटिकल पार्टियां पैसा खर्च कर दी। अच्छा, इस वास्ते जो कुछ हो रहा गलत है। हालांकि पंजाब के एक्ट और साढ़े एक्ट बड़ा भारी फर्क है। अच्छा, साढ़े एक्ट के कारण बड़ा क्लियर है कि शराब पीने वाला, ड्रिमिंग करने वाला मैंबर नहीं बन सकता। ठीक है, लेकिन सामने तो सारी कहते नहीं करते, लेकिन जो होंगे गलत होंगे। तो हूँ जो कि असं 400 साल श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश उत्सव मना रहे हैं, तुसी इस दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान हो, तुसी खुद मानते हो कि राजनीतिक पार्टियां इस तरीके दखल अंदाजी कर दिया ने, जबकि इस दे तुसी ये भी कहते हो कि दिल्ली दे विच दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी राजनीति तो पूरी तरह मुक्त है? बैक साइड तो राजनीति हर पास चलती है, फ्रंट नहीं चलती, बैक साइड तो हर जगह चलती है। ठीक है जी, तो ता कि यह सारा कुछ ना हो, क्योंकि गुरुआ की सिक्ख्या तो सू कुछ होर है, तो फिर ये बारे की हो सकता? असी प्रचार तो ही कर रहे हैं, नहीं होना चाहिए। ठीक है, लेकिन होंगे ठीक है, गलत होंगे तो जी, लेकिन के आस करते हैं कि यह कुछ नहीं होएगा, जो कि गुरुआं वालों बाणी रची गई है उसनों सवेरे शाम आप उचारते हैं, पढ़ते हैं, उसके अनुसार जो चलीए तो सारा कुछ फिर वाकई अपने आप नहीं हो सकता। दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रहलाद सिंह चंडोक अज के इस प्रोग्राम के हिस्सा ले रहे हैं, की संदेश देना चाहते हो अपने वालों? उन्होंने जितने भारतवासी उन्होंने वास्ते यही संदेश है, और सिख कौम जी है अपने पुरखा की, अपने बजुर्गों की, अपने गुरुआ की यादगार जी मनाती है चढ़ती कला जाती। ठीक है जी, चलो जी, ये तो सन दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रहलाद सिंह चंडोक, जिन्होंने के अपने शब्दों के रूबरू होकर दर्शकों को जानकारी दी कि दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी किस तरीके इतों के धार्मिक इतिहासक स्थानों की देख रेख करती है। सर सेंटर बनाया जी, असी एक वर्ल्ड कार पहला गुरु ग्रंथ साहब रिसर्च सेंटर बनाया, जो रकाबगंज गुरुद्वारे के बिल्कुल नाल लगता है, और सारे असी जितने भी लैंग्वेज हैं सिंधी, उर्दू, पंजाबी, तमिलनाडु, असी उन्होंने तर्जमा करके असी गुरु ग्रंथ साहब को सारे वर्ल्ड फैलाना चाहते हैं कि इन्होंने उपदेश जरा सारे वर्ल्ड जाए। और रिसर्च सेंटर संभालता है, जिसे 2 करोड़ रुपया खर्च होया और 2 करोड़ रुपया ला के असी उन्होंने बतौरे असी एग्जीबिशन शुरू करता है, 3 महीने एग्जीबिशन रहेगी, 3 महीने तो बाद फिर असी उत्थे बाकायदा जो स्कॉलर होंगे या बहुत इंटेलीजेंट बंदे होंगे जो कि गुरु ग्रंथ साहब के बारे नॉलेज होंगे उन्होंने असी पूरा सम्मान दे के उन्होंने कहोंगे रिसर्च करो, गुरु ग्रंथ साहब का जो है पैगाम जो है सारे वर्ल्ड फैला जाए। योजे कार्यज लिए देखो विदेशों के भी काफ़ी वीड्डी गिणती के बुद्धिजीवी सिख भी वसे हुए हैं, सो उन्होंने सहयोग लैन यतन बिल्कुल असं कर तैयार, हर एक का सहयोग लैन तैयार हाँ। अच्छा जी, जरा सहयोग देवे अपील कर रहे हैं, जोड़ा भी सहयोग देवे असं सहयोग लैन तैयार हाँ। ठीक है जी, चलो जी, जोड़ा भी सहयोग देना चाहता दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के नाल संपर्क कर सकते हैं, जिन्हों का कि मुख दफ्तर रकाबगंज गुरुद्वारा साहब के बनिया होया। अज के इस प्रोग्राम के मुलाकात कर रहे सरदार प्रहलाद सिंह चंडोक उन्होंने जेडे कि दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के। अज के इस प्रोग्राम का हुण समा मुकदा है, सत श्री अकाल।